back again with a new session of process costing. In the previous session, I taught you all a new type of sum, जिसमें अपने सीखा था कि अगर जो भी output निकल रहा है एक particular process से, उसका थोड़ा output we are transferring to the next process as we had done earlier, but the other part of the output was sold immediately in the market. That is why we were showing the entry for sales and then we were showing the entry for whether we had incurred a profit or we had made a loss. So I'll do a similar type of sum for you all today again. So let's start with the sum. The sum says T State Limited manufactures flavored tea which passes through three processes. That means three process banana hai. Uske baad the following particulars are available for the year ending 30th 6 2014. Now they are saying raw material in kgs दिया है, हर एक में input है, so 10,000, 4,600 and 1,500 for the three processes respectively. That means first process का input है, वो input जब output उसका निकलेगा first process का, when we'll transfer it to the next process, उसके साथ साथ additional input भी हो रहा है हर एक process में, so that means we'll have to check at the end कि total input कितना है, then cost of raw material per kg, so whatever is introducing in the particular process, उसका rate दिया है question में per kg का. उसके बाद they've given you direct expenses, direct wages, factory expenses. Then they've given you, okay, all these three will go on the debit side similarly. उसके बाद normal loss 1% and weight loss again they've said कितना percentage that is directly given. So now normal percent loss कितना percent बोला है? So 4%, 8% and 5% respectively. And weight loss बोला है 6%, 2% and last process में weight loss नहीं है. Now what is the difference between weight loss and normal loss? मैंने explain किया था. Weight loss मतलब सिर्फ units evaporate हो रहे हैं, so सिर्फ unit loss हो रहा है. There is nothing that is realizable. And normal loss scrap का मतलब क्या है? कि वो units का जितना loss हो रहा है, जितने kgs का ये सब में loss होगा. If you sell it in the market, you will realize some value. Then they've given you scrap value per kg. So scrap value per kg 1.80, 2.5 and 4 respectively. Then they've given you output transfer to next process or usi ke niche diya hai output sold. Now always remember, jitna bhi output niklega, we'll consider it to be 100% and then it is divided. So can you see in the first process, they are saying next process mein 60% transfer ho raha and it is sold 40%. 60 plus 40 should compulsorily come to 100%. Check process 2 once again. 50% to next process and 50% they are, what are they doing? Selling it on the spot. So 50 plus 50, 100. Now since process 3 is the last process, uske baad kuch bhi nahi hai, koi process nahi hai, so we will not transfer anything directly. Entire 100% is sold. That is why output sold ke saamne 100% likha hai. And transfer mein kuch bhi nahi hai, it is nil. Next, selling price of output per kg, तो जितने भी units, जितने भी kgs या selling in the market, उसका rate दिया है, selling price दिया है, and transfer to finished stock कितना दिया है? Okay, so can you see in process 3 what is happening? Output sold 100% नहीं दिया है, output sold 80% दिया है. So what does this mean? कि जो last process है, last process में से we are not selling the entire 100%. I'm sorry, I said 100% earlier. We are not selling entire 100%. What we are doing is we are selling 80% and बाकी का जो 20% है, we are selling, we are transferring it to the finished stock account. Why are we transferring? तो probably इतना demand नहीं है कि मैं सारे के सारे 100% kgs units का जितना भी production हुआ है, finished product, I sell it in the market. So only 80% is getting sold, rest 20% is getting transferred to finished stock account. Okay? Next, नीचे बोला है, percent of normal loss and percent of weight loss are based on the total input in the process. Obviously, total input निकालना है, पिछले process से, मतलब earlier process से जितना है, plus नए process में जितना introduce हुआ. And then they are saying, prepare process accounts and profit and loss account. Why profit and loss account? To find out कि at the end, total कितना profit हुआ है, ठीक है? So let's start with the sum. How do we start with the sum? सबसे पहले we need to write down how many kgs are introduced. So they are saying 10,000 kgs are introduced at the rate of 5. So सबसे पहले I'll name yours. So this is your question number 17. Process 1 account. Process 2 account. You have process 3 and this is costing, profit
एंड लॉस अकाउंट. ठीक है, चार अकाउंट्स हो गए. लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले बोला है 10,000 केजीज एट द रेट 5 इज इंट्रोड्यूस्ड. सो वी विल राइट हियर टू रॉ मटेरियल्स इंट्रोड्यूस्ड. 10,000 केजीज आर इंट्रोड्यूस्ड एट द रेट ऑफ 5. सो दिस कम्स टू 50,000. उसके अलावा क्या दिया है? सो दे हैव गिवन यू डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस एंड फैक्ट्री एक्सपेंसेस. तो पहले मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, यू हैव डायरेक्ट वेजेस, यू हैव डायरेक्ट एक्सपेंसेस एंड यू हैव फैक्ट्री एक्सपेंसेस. ठीक है, कितना वैल्यू है? सो 24,000, 15,220, 960. नेक्स्ट इज 15,200 एंड द लास्ट वन इज 20,960. टेल मी, इसके अलावा और कुछ भी एक्सपेंसेस दिया है ऑन द डेबिट साइड? नो, इसके अलावा कुछ भी एक्सपेंस नहीं है. सो डिड यू ऑल गेट इट टिल हियर? नाउ लेट्स कम टू द क्रेडिट साइड. सबसे पहले क्रेडिट साइड में क्या लिखेंगे? तो सबसे पहले देखो क्या दिया है, नॉर्मल लॉस दिया है. सो आई राइट हियर बाय नॉर्मल लॉस. कितना परसेंट बोला है? सो फर्स्ट प्रोसेस में 4% ऑफ इनपुट. सो 4% ऑफ इनपुट कितना है? 10,000. लेट्स कैलकुलेट. 10,000 इंटू 4% गिव्स मी 400. इज दिस रियलाइजेबल? मतलब इसका क्या वैल्यू मिलेगा मार्केट में अगर मैं इतने केजीज वेस्ट मार्केट में सेल करूंगी? येस. सो स्क्रैप वैल्यू पर केजी, दे आर सेइंग इट इज 1.80. 400 इंटू 1.80 कम्स टू 720. ओके, इसके बाद क्वेश्चन में दिया है बाय वेट लॉस. कितना परसेंट बोला है वेट लॉस? सो दे आर सेइंग वेट लॉस इज 6% ऑफ इनपुट. सो 6% ऑफ इनपुट अगेन 10,000. सो 10,000 इंटू 6% गिव्स मी 600. सिंस दिस इज वेट लॉस, देर इज नो रियलाइजेबल वैल्यू. ओके, तो यहाँ पर कोई भी रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है. इसके अलावा क्वेश्चन में कुछ भी दिया है, देर इज नथिंग अपार्ट फ्रॉम दिस दैट इज गिवन इन द क्वेश्चन. That means we will have to see कि output कितना निकल रहा है. Correct? So let's check output कितना है. ठीक है, so ये 10,000 kgs introduce हुए थे, उसमें से 400 plus 600 That is 1000 kgs का wastage हो रहा है. That means 9000 kgs का output है. Now in such a type of sum, what is the thing that I told you all to write? Instead of directly showing the entry, what will you write here is by output carried down. और वो ही output we will get here. So I'll write here two output brought forward. 9,000. ठीक है, सो नाउ वी नीड टू फाइंड आउट हाउ मच इज द रेट. सी हियर यू कैन अगेन डायरेक्टली फाइंड आउट, बट आई विल स्टिल शो यू द वर्किंग नोट एज वेल. सो वर्किंग नोट नंबर वन, कॉस्ट पर यूनिट फॉर्मूला. कॉस्ट पर यूनिट इज इक्वल टू टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोसेस माइनस सेल वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस द होल अपॉन इनपुट माइनस नॉर्मल लॉस. सो कॉस्ट ऑफ प्रोसेस मतलब सबसे पहले प्रोसेस वन का निकालेंगे. कॉस्ट ऑफ प्रोसेस मतलब द डेबिट साइड. सो लेट्स ऐड 50,000 प्लस 24 प्लस 15,200 एंड प्लस 20,960. सो दैट कम्स टू 1,10,160.
माइनस सेल वैल्यू ऑफ नॉर्मल लॉस कितना है 720. ओके नाउ हाउ मच वाज द इनपुट, चेक हियर, द इनपुट वाज 10,000 एंड नॉर्मल लॉस. सी गाइस आई हैव टू कंसीडर बोथ बिकॉज पहले से ही पता था ना कि इवन इफ इट इज वेट लॉस उतना वेस्टेज होने वाला है. सो व्हेन आई कंसीडर नॉर्मल लॉस इन केस ऑफ फॉर्मूला मुझे दोनों यूनिट्स कंसीडर करने पड़ेंगे. सो मैं यहाँ पर लिखूंगी 10,000 माइनस 1,000. सो सबसे पहले 1,10,160 माइनस 720 गिव्स मी 1,09,440 द होल डिवाइडेड बाय 9,000. सो यू गेट 12.16 पर केजी. इतना ठीक है. ये रेट कहाँ पर अप्लाई होगा, यहाँ पर अप्लाई होगा 12.16, बट वी विल नॉट मल्टीप्लाई, दैट इज द लास्ट वैल्यू. सो वी हैव टू फाइंड आउट द बैलेंसिंग फिगर. टोटल अभी निकाला था 1,10,160 एंड माइनस करके वैल्यू आया था 1,09,440. सी इट इज़ अल्टीमेटली द सेम थिंग दैट आई हैव गिवन हियर, बट जस्ट फॉर योर क्लेरिफिकेशन मैंने यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई किया, आप लोग ये डिवाइड वही चीज़ वी हैव डिवाइडेड हियर. ओके सो इट्स द सेम थिंग दैट वी फाइंड आउट. नाउ लेट्स कम हियर, वो भी ट्रांसफर कर देते. सो इट इज़ गेटिंग ट्रांसफर्ड एट 12.16 एंड द अमाउंट इज 109,440. गाइज यू गाइज विल लीव अ लाइन हियर आफ्टर दिस, आई एम नॉट लीविंग इट एज ऑफ नाउ. उसके बाद और कुछ दिया है, उसके बाद स्ट्रेट अवे सिर्फ इतना बोला है कि कितना परसेंट डिवीजन है. तो दे आर सेइंग 60% इज गेटिंग ट्रांसफर टू द नेक्स्ट प्रोसेस एंड 40% दे आर सेलिंग इट इन द मार्केट. सो आई राइट हियर बाय सेल्स 40% एंड बाकी का यू आर ट्रांसफरिंग. सो आई राइट हियर बाय ट्रांसफर टू, कहाँ पर ट्रांसफर हो रहा है, नेक्स्ट प्रोसेस. सो प्रोसेस टू अकाउंट एंड हाउ मच 60%. सी क्वेश्चन में 60% पहले ऊपर दिया है, डोंट गेट कन्फ्यूज. आउटपुट ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस पहले दिया है एंड सोल्ड बाद में दिया है. मैंने सेल पहले लिखा है एंड ट्रांसफर बाद में लिखा है. ओके यू कैन राइट दिस वे, जस्ट मेक श्योर कि जो परसेंटेज है वो करेक्टली लिखो. सो नाउ 40% ऑफ वॉट, सो 40% ऑफ 9,000. सो 9,000 इंटू 40% गिव्स मी 3,600 एंड 9,000 का 60% गिव्स मी 5,400. जो भी ट्रांसफर हो रहा है वो ट्रांसफर सेम रेट पे होगा, दैट मीन्स इट विल गेट ट्रांसफर्ड एट 12.16 इटसेल्फ. ओनली ट्रांसफर कॉस्ट पर ही होगा, बट जो सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस दूसरा होगा. और सेलिंग प्राइस देखो क्वेश्चन में दिया है, सेलिंग प्राइस ऑफ आउटपुट पर के जी इज 14. सो विल हैव टू टेक योर 14. सो 3,600 इंटू 14 गिव्स मी 50,400 एंड 5,400 इंटू 12.16 गिव्स मी 65,664. ओके नाउ जितना वैल्यू था अगेन उतना हो गया. वन थिंग दैट यू नीड टू फाइंड आउट सेल्स करने के बाद इज प्रॉफिट या फिर लॉस. प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, बट यहां पर कैन यू टेल मी, सी कॉस्ट इज लेस एंड द सेलिंग प्राइस इज मोर. सो व्हेन कॉस्ट इज लेस एंड सेलिंग प्राइस इज मोर दैट ऑब्वियसली मीन्स दैट यू हैव मेड अ प्रॉफिट. सो चेक करते कितना प्रॉफिट हुआ है. सबसे पहले तो यूनिट्स देखो, यूनिट्स टैली हो गए. क्यों यूनिट्स टैली हो गए, बिकॉज जितना आउटपुट था वो पूरा का पूरा आउटपुट, व्हाट एम आई डूइंग, दैट एंटायर आउटपुट आई हैव डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, थोड़ा सेल करने के लिए एंड थोड़ा ट्रांसफर करने के लिए नेक्स्ट प्रोसेस में आगे के प्रोसेसिंग के लिए. सो द यूनिट्स आर गेटिंग टैलीड. नाउ लेट्स चेक द अमाउंट. ये साइड का टोटल इज 109,440, वो साइड का टोटल चेक करते हैं 5400 प्लस 65,664. सो दिस इज 116,064, दैट इज 116,064 माइनस 109,440. So you have 6,624 as the value and this is your profit. तो मैं यहाँ पर लिखूंगी टू कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस
अकाउंट. ओके, एंड सिंस मैंने कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस ऑलरेडी बना दिया बिकॉज दे हैव आस्क्ड टू फाइंड आउट द नेट प्रॉफिट, ये कॉस्टिंग प्रॉफिट एंड लॉस मैं अभी ट्रांसफर कर देती हूँ वहां पर. सो प्रोसेस में डेबिट साइड पर आया था, यहाँ पर क्रेडिट में आएगा. सो आई हैव टू राइट हियर बाय प्रोसेस वन अकाउंट. कितना प्रॉफिट आया है? तो 6624 इज योर प्रॉफिट. That's fine. इतना समझा? So we are done with process one. Let's start with process two. Now process two start करने के पहले सबसे पहले ये transfer की entry करनी पड़ेगी. So I'll write here to transfer from process one account. कितना transfer हुआ है? So 5,400 kgs at the rate 12.16. That comes to 65,664. ओके, यहां तक हो गया. उसके अलावा देखो क्वेश्चन में क्या दिया है. सो डू यू हैव एनीथिंग दैट? यस. सो देयर इज एडिशनल मटेरियल, एडिशनल केजेस दैट आर गेटिंग इंट्रोड्यूस्ड इन दिस पर्टिकुलर प्रोसेस. सो कितना इंट्रोड्यूस हो रहा है? 4,600 केजेस एट द रेट ऑफ 6. सो टू रॉ मटेरियल्स इंट्रोड्यूस्ड कितना है? सो दे आर सेइंग इट इज 4,600 एट द रेट 6. कैलकुलेट करते हैं. सो दिस इज 27,600. ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस व्हाट आर द अदर थिंग्स दैट आर गिवन इन द क्वेश्चन? सो देर आर अदर एक्सपेंसेस दैट आर टेकिंग प्लेस. सो यू हैव टू डायरेक्ट वेजेस, यू हैव टू डायरेक्ट expenses and you have factory expenses. Come on, tell me, check your books, how much is the value that is given in the question? So the value that are given in the question is 18,000 for direct wages. Direct expenses they are 10,736 and direct expenses are given as 6,000. Clear? So we are done with the expense part. Let's come to the credit part. So now this credit part mein sabse pehle you have buy normal loss. Kitna percent bola hai normal loss? So check. So normal loss they are saying is 8% aur table ke niche clearly bola hai total input. Even if it is not said, you still have to take total input. So 5,400 plus 4,600, 10,000 का 8%. सो 8% ऑफ 10,000 कैलकुलेट करते हैं. दैट कम्स टू 800. नॉर्मल लॉस हैज अ रियलाइजेबल वैल्यू. कितना रियलाइजेबल वैल्यू है? सो स्क्रैप वैल्यू सोल्ड इज एट द रेट ऑफ 2.50. सो 800 इंटू 2.50 गिव्स मी 2,000. ओके, इसके बाद क्वेश्चन में दिया है वेट लॉस. सो बाय वेट लॉस कितना परसेंट बोला है वेट लॉस? तो दे आर सेइंग इट इज 2%. सो 2% ऑफ 10,000 अगेन दैट कम्स टू 200 एंड देर इज नो रियलाइजेबल वैल्यू फॉर द सेम. ओके, सो वी आर डन विद द इंफॉर्मेशन. नाउ वी नीड टू फाइंड आउट कि आउटपुट कितना है. सो पहले यूनिट्स का चेक करते हैं. ठीक है, सो 5,400 प्लस 4,600 वी गॉट इट एज 10,000. यहाँ पर भी 10,000 एंड द बैलेंसिंग फिगर 800 प्लस 200 इज 1,000. सो अगेन 9,000 का प्रोडक्शन. सो दैट इज बाय आउटपुट कैरिड डाउन. वो ही आउटपुट आई विल गेट इट डाउन हियर फॉर द डिविजन. सो आई विल राइट हियर टू आउटपुट ब्रॉट डाउन एंड दैट कम्स टू 9,000. ठीक है, नाउ वी नीड टू फाइंड आउट द रेट. सो आई विल डू द वर्किंग हियर. सबसे पहले वी नीड टू फाइंड आउट द कॉस्ट ऑफ प्रोसेस. कॉस्ट ऑफ प्रोसेस एट द डेबिट साइड अमाउंट से 65,664, 27,600, 18,000, 10,736 प्लस 6,000 गिव्स मी 1,28,000 माइनस सेल वैल्यू इज 2,000. द
the whole upon 10,000 minus, again we'll have to consider both and see, that comes to 800 plus 200, that comes to 1000. Now 1,28,000 minus 2000 comes to 26. So 1,26,000 the whole upon 9,000 divide karte. Yeah, rupees 14 per kg. ठीक है, ये 14 कहाँ पर जाएगा, यहाँ पर. नाउ लेट्स फाइंड आउट, वी स्टिल विल फाइंड द बैलेंसिंग फिगर. सो ये टोटल आया था, सो टोटल हैज कम टू 1,28,000. सो यहाँ पर भी आएगा 1,28,000, ये आएगा 1,26,000. Divided by 9,000 comes to 14 still, okay. So, ये output अभी नीचे लेके आते हैं. So, 9,000 into 14 and the value is 1,26,000. Okay, now we need to divide. क्या हो रहा है, दो चीज़ें हो रही है. यहाँ से सेल हो रहा है, सो बाय सेल्स देखते हैं कितना परसेंट है एंड आधा इज गेटिंग टू ट्रांसफर टू द नेक्स्ट प्रोसेस. सो बाय ट्रांसफर टू प्रोसेस 3 अकाउंट. ठीक है, सो सबसे पहले ट्रांसफर दिया है, सो आउटपुट ट्रांसफर टू नेक्स्ट प्रोसेस इज 50 एंड सोल्ड इज ऑल्सो 50. यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आएगा. सो 50% 9,000 का 50% कम्स टू 4,500 एंड हियर ऑल्सो इट कम्स टू 4,500. अगेन ट्रांसफर जो हो रहा है वो ट्रांसफर कौन से रेट पे होगा, ट्रांसफर कॉस्ट प्राइस पर होगा, दैट इज कॉस्ट पर यूनिट विच इज 14. दिस विल नेवर चेंज, ट्रांसफर कॉस्ट प्राइस पर ही होगा. सो 4,500 इंटू 14 गिव्स मी 63,000. बट सेलिंग प्राइस दिया है अलग से, बिकॉज ऑब्वियसली मार्केट में सेल कर रहे हैं, सो द प्राइस विल बी डिफरेंट एंड द सेलिंग प्राइस दैट इज गिवन इज 16. सो आई विल राइट हियर 16. 4,500 इंटू 16 गिव्स मी 72,000. करेक्ट. नाउ टेल मी प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा बिफोर इवन कैलकुलेटिंग. सी 14 वॉज द कॉस्ट प्राइस, 16 इज द सेलिंग प्राइस, 2 रुपया एक्स्ट्रा मिल रहा है, मतलब मेरा प्रॉफिट हो गया. लेट्स फाइंड हाउ मच इज द प्रॉफिट. यूनिट्स टैली हो जाएंगे तो ये 9,000 आउटपुट था, वो 9,000 पूरा डिवाइड कर दिया दो पार्ट में. अभी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं. This side is 1,26,000, ये side का total 72,000 plus 63 gives me 1,35,000 minus 1,26,000 gives me 9,000 as my profit. I'll have to write here 2 costing profit and loss account. And since we have costing profit and loss account, we will make the opposite entry. So I'll write here buy process 2 account. Kitna hua tha profit? 9,000. Theek hai? Now let's start the third account. Sabse pehle transfer ka entry. To mujhe yahan par likhna padega 2 transfer from प्रोसेस टू अकाउंट. कितना ट्रांसफर हो रहा है, सो 4,500 एट द रेट 14, 4,500 एट द रेट 14 दैट हैज कम टू 63,000. देन वी हैव ऑल अदर एक्सपेंसेस, मैं सबका नाम लिख देती हूँ आप. ओके, उसके पहले अदर देन अदर एक्सपेंसेस वी हैव एडिशनल इनपुट. सी दे आर सेइंग 1,500 केजीज आर इंट्रोड्यूस्ड एट द रेट ऑफ 8. Okay, so I'll have to write here 2 raw materials introduced. Kitna hai raw material introduced? 1,500 into 8. So 1,500 into 8 gives me 12,000. Okay, ye ho gaya. Iske alawa you have 3 expenses. So 2 direct wages
to direct expenses and to factory expenses. ठीक है, so कितना दिया है value? 12,250 is direct wages. Direct expenses दिया है 8,590, 8,590 and factory expenses दिया है 4,255, 4,255. ठीक है, इतना हो गया. We are done with the debit side. Credit side में सबसे पहले normal loss and we'll even have weight loss. Okay, let's check कर लेते पहले. So normal loss कितना दिया है? So normal loss they are saying it is 5%. So 5% of add both 4,500 plus 1,500 gives me 6,000. So 6,000 का 5% is 300. Do they have a realizable value? Yes, scrap value है. Scrap value is 4 rupee. So 300 into 4 comes to 1200. ठीक है, डू यू हैव वेट लॉस? सी, वेट लॉस यहाँ पर निल दिया है, मतलब ये वाले प्रोसेस में कोई भी वेट लॉस नहीं हुआ. सो नाउ वी स्ट्रेट अवे हैव टू फाइंड आउट द आउटपुट. आई क्लोज दिस. सो लेट्स फाइंड आउट. सो 4,500 प्लस 1,500 वाज 6,000. सो कितना आउटपुट आ रहा है? सो यहाँ पर मैं लिखूंगी सबसे पहले बाय आउटपुट कैरी डाउन. 6,000 माइनस 300 कम्स टू 5,700. अभी अमाउंट फाइंड करते हैं. तो 63,000 प्लस 12,000 प्लस 12,250 प्लस 8,590 प्लस 4,255. द वैल्यू इज 100,095. 1,95 रुपीज़. 1,95 रुपीज. ठीक है, सो नाउ माइनस 1,200 विल गिव मी 98,895 डिवाइडेड बाय 5,700. वैल्यू आ जाएगा 17.35. यहाँ पर कॉस्ट पर यूनिट में भी चेक कर लेते हैं, वही आता है क्या? सी, इट इज स्टिल गोइंग टू बी सेम. कॉस्ट ऑफ प्रोसेस आया 100,095 माइनस सेल वैल्यू इज 1,200. द होल डिवाइडेड बाय इनपुट योर इज 4,500 प्लस 1,500 6,000 माइनस 300. सो 1,00,095 माइनस 1,200 गिव्स मी 98,895. द होल डिवाइडेड बाय 5,700 and you will still get 17.35 per kg. ठीक है, so that is done. Same value आया. अभी इसको नीचे transfer करते हैं. So two output brought down. कितना output brought down है? So 5,700 at the rate of 17.35 98,895. Now, what is happening? See, क्या बोल रहे question में? So they are saying output sold is 80% and finished stock में transfer है 20%. इसके पहले वाले दो process में क्यों कुछ finished stock में नहीं गया? Because वो मेरा finished product नहीं था, उस पर अभी भी काम होना बाकी था, इसलिए वी वर ट्रांसफरिंग. सिर्फ लास्ट प्रोसेस से 20% विल गेट ट्रांसफर टू फिनिश स्टॉक एंड 80% सेल्स होगा. सो मैं यहाँ पर लिखती हूँ बाय सेल्स 80% and I'm writing here buy transfer to finished stock account 20%. किसका 80 और 20%? So 5,700 का 5,700 into 80% is 4,560 and 20% is 1,140. ठीक है, नाउ जो ट्रांसफर होगा वो कॉस्ट प्राइस पर ही होगा. कॉस्ट प्राइस इज 17.35
So 1140 into 17.35. So this is 19,779. So 19779. And selling price देखो question में कितना दिया है. Selling price बोला है 17. Can you see what is happening here? 4560 into 17. पहले सबसे पहले तो लिख देते हैं 77520 77520. Now can we tell me profit हो रहा है कि loss? See cost price is 17.35 and selling price is only 17.35. cost ज़्यादा है. Even if it is in point ज़्यादा है, right? That means we are making a loss. So in units का तो cages का तो tension नहीं आएगा because वो तो equal हो गए 5700. यहाँ पर भी 5700, but since my cost is more, मेरा debit side ज़्यादा होगा, credit side कितना है देखते हैं, 77520 plus 19779 gives me 97299, so my debit side is more 98895, यहाँ पर भी मैं लिखूँगी 98895 and 98,895 में से I'll subtract 77520 that is 77520 and 19779 so you get 1596 and this 1596 is your loss. तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा I'm sorry not two by costing profit and loss account. If you want you can write your loss and here you can write come here you can write profit. यहाँ पर भी लिख सकते हो profit. ठीक है. Now costing PNL कौन से साइड पे आया प्रोसेस में? क्रेडिट साइड में. मतलब यहाँ पर वो डेबिट में आएगा. So let's write on the debit side. So this is two process three account. प्रोसेस थ्री में लॉस हो गया, डेबिट में आया 1596 का लॉस हुआ. नाउ कंपनी को ये जानना है कि फाइनल प्रॉफिट कितना किया. सो इनकम टोटल टोटल प्रॉफिट इतना कमाया एंड उसमें से लॉस किया, सो माय प्रॉफिट इज मोर रिस्पेक्टिव प्रोसेस का. सो 6624 प्लस 9000 इज गिवन मी 15624. यहाँ पर भी आएगा 15624 माइनस 1596. दिस इज 14028 एंड दिस इज माय फाइनल प्रॉफिट. सो यहाँ पर मैं लिखूंगी टू नेट प्रॉफिट कैरीड डाउन. ठीक है. सो वी केम टू नो कि हाउ मच इज द नेट प्रॉफिट. द नेट प्रॉफिट दैट वी अर्नड इज 14028. Now this was actually what was asked in the question and I'm done with the sum. We completed three process accounts and at the end we found out कितना profit हो रहा है. ये सब में अलग क्या था कि जो output है it was getting divided into two parts. हर एक account में output थोड़ा sale हुआ, थोड़ा next process में transfer हुआ, थोड़ा sale हुआ थोड़े next process में और ये last process में थोड़ा sale and the last stock is finished stock because वहाँ पर मेरे जो बाकी के goods है वो वहाँ पर रहेंगे. So I am done with the sum. You can copy the sum and we'll meet you in the next session. Thank you.